ये जी काफ़ी इंतज़ार करवाने के बाद 42 डाउन कराक्रम एक्सप्रेस शाहदरा से पास आउट हो रही है और बिल्कुल इसके साथ 40 डाउन जाफ़र एक्सप्रेस भी आ रही है। शायद इनका यहाँ पे क्रॉस हो जाए। लोग बैठे हुए हैं, ट्रेन सर पे है लेकिन कोई होश नहीं इनको। ये मेरे ख्याल में वर्कर ही हैं, तो मेंटेनेंस का काम चल रहा है। और ये बिल्कुल साथ वाले ट्रैक पे जाफ़र एक्सप्रेस आएगी। काफ़ी लेंथी ट्रेन है। फोर्टी 42 डाउन पास आउट हो चुकी है यहाँ से अपनी फुल लेंथ के साथ। और शायद यहाँ सामने से 40 डाउन जाफ़र एक्सप्रेस भी आ जाए यहाँ से। गैंगमैन साथ वर्किंग भी कर रहे हैं। रेलवे ट्रैक की मेंटेनेंस चल रही है। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।